ए मम्मी, मेरे को थोड़ा सा पानी देना, बहुत हिचकी आ रही है। जानते हैं कि हमें हिकअप्स यानी कि हिचकी आती क्यों है। ये हम एक तरीके से बोल सकते हैं कि अपने बॉडी में शॉर्ट सर्किट होता है डायफ्राम का। तो होता क्या है कि अपना जो डायफ्राम है उसमें अचानक से कॉन्ट्रैक्शन यानी सिकुड़ जाता है वो। और वो होता क्यों है? क्योंकि फ्रेनिक नर्व और वेगस नर्व, ये दोनों नर्व इरिटेट हो जाती है। तो ये अचानक सिकुड़ने के बाद क्या होता है, हमारे जो वोकल कॉर्ड है वो अचानक से बंद हो जाते हैं और हिक करके ऐसा आवाज आता है। वो उसके और कारण क्या हो सकते हैं? एक तो तेज खाना, कोल्ड ड्रिंक, मसालेदार खाना, या फिर टेम्परेचर में अचानक से बदलाव। फॉलो फॉर मोर।